खुद भूखी रहकर भी अपनों के लिए खाना ले जाना आज एक चिड़िया ने इंसानियत सिखा दी। आज 131 दिन मैं नान सिंह की दावा। क्या आपने गौर से देखा, नन्हे नन्हे पक्षी अपनी चोंच से अंगूर ले जा रहे हैं। आज मैंने इन बेजमान पक्षियों को खरबूज, चीकू और अंगूर खिलाए। और मेरी एक सच्ची बात तो ये है, आप रोजाना मेरी थोड़ी थोड़ी हेल्प इच्छा अनुसार पेमेंट करके कर रहे हो और मैं उस हेल्प के बदले हर रोज बेजुबान पक्षियों को भरपूर मात्रा में फल डाल रहा हूँ। अगर आप सच में इन बेजुबान पक्षियों की हेल्प करना चाहते हो, आपका कुछ भी नहीं लगेगा। एक भारतीय होने के नाते इस वीडियो को शेयर कर देना। ये कार्य 3 साल तक ऐसे ही चलता रहेगा वीडियो बनाने का। एक सच बात तो यह है कि कार्य तो लाइफ टाइम तक चलेगा। बस हर रोज आपको एक अच्छे से अच्छा वीडियो मिले और हर रोज इन पक्षियों को फल फ्रूट मिले। ये मेरी भीख मत समझना, एक साथ समझना। वीडियो को शेयर कर देना। राधे राधे, जय श्री राम।